Hello everyone, this is Abhishek Mahanti and you are watching Padarth Vigyan. So students, in this video we are going to solve few numericals from the chapter electricity which are very important from your board exam point of view. So let's begin. The first question is on the board. Question kaun deji? A cylindrical conductor of length L and area A has resistance R. Another conductor of the same material having length 2L has resistance R by 2. What is the area of cross section of the second conductor? To se question re kon dala na, we have a cylindrical conductor whose length is L and the area of cross section is A, and that cylindrical conductor has a resistance of R. Suppose we have a cylindrical conductor like this, jahara length hoji L and area of cross section is A, and imagine that the resistivity of this conductor is rho. The resistance kete kohila R achi, right? Another conductor of the same material, ta mane first conductor ta jo material bana hai chi, the second conductor is also made from the same material, ta mane resistivity bhi same thiba. But second conductor ra length kete kohila 2L kohila, and the resistance lagate R by 2, thik achi. Ta mane the second conductor has double the length, ta mane the length is 2L but the resistance is R by 2. तो से पच्चा ला, what should be the area of cross section of the second conductor? तो मैं ना मेरी compare करी बा, second conductor का length टा first conductor का length रा twice ही जाऊँ ची, but resistance half ही जाऊँ ची. First conductor का कितने resistance R अच्छी, second conductor का कितने हिला R by 2 हिला. तो आमों को बाहर करी बा अच्छी, जो second conductor का area cross section टा first conductor का area रा कितने times होगा. So how to solve this question? जेहेतु से कहि छी कोन ना दुईटा का कंडक्टर से माने सेम मटेरियल बनाई छथि, त माने दे हैव द सेम रेजिस्टिविटी. त हम जानि छे जे रेजिस्टेंस रो फार्मूला कोन, आर इक्वल टू रेजिस्टिविटी इनटू लेंथ बाय एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन. सो आर इक्वल टू रो एल बाय ए. तो फर्स्ट कंडक्टर पई लेंथ एल अछि, एरिया ए अछि, रेजिस्टिविटी रो अछि. सो आर केते हि जबो, रो एल बाय ए हि जबो. सेकंड कंडक्टर पई व्हाट इज द रेजिस्टेंस, आर बाय 2 इज द रेजिस्टेंस. तो आपको मुझे लिखनी कमती ना सेकेंड कंडक्टर रेजिस्टिविटी जोड़ा अच्छी रो सेम असीब रेजिस्टिविटी. लेंथ कैसे कही दीची, लेंथ कही दीची 2L एंड एरिया पचर ची. सपोज द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ द सेकेंड कंडक्टर इज ए डैश, कैसा ला ए डैश ला. तो आर बाई टू कैसे ही जो रो इनटू 2L बाय ए डैश. तो जो आर दीची, व्हाट इज आर, आर हो ची रो एल बाय ए. तो हम लिखी पर बैठी इन प्लेस ऑफ आर मु लिखि पारे बी रो एल बाय ए. एटा रे 2 अछि, तमते हि जो रो एल बाय 2 ए इक्वल टू रो इनटू 2 एल डिवाइड बाय ए डैश. सो रो एल कैंसिल हि जो. देन हमो देखि रछि ए डैश केते हबो ना, ए डैश इज इक्वल केते हि जो 2 ए इनटू 2 चाहि जो 4 ए. त माने द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ द सेकंड कंडक्टर is 4 times that of the first conductor. Tahale kon hobo mane length double hegla but area hi hoji 4 times, so the resistance becomes half. So in this way you can solve this question. So now look at the second question. Question kon dechi, na an electric kettle consumes 1 kilowatt of electric power when operated at 220 volt. A fuse wire of what rating must be used for it? तो ये क्वेश्चन कौन दिला, आम पाखे गोटे इलेक्ट्रिक केटल अच्छी जो केटल कि 1 किलोवाट पावर कंज्यूम करे, तो मैंने से केटल पावर कैसे कहला, पावर कहला 1 किलोवाट, बाकी में लिखी पार्ब 1000 वाट, ठीक अच्छे. एंड व्हाट इज द वोल्टेज सप्लाई टू इट, द सप्लाइड वोल्टेज इज 220 वोल्ट. तो भी कैसे कहला, भी कहला 220 वोल्ट. तो से पचाला जे ए फ्यूज ऑफ व्हाट रेटिंग मस्ट बी यूज फॉर इट, तो आम से ही केटिल रे केते रेटिंग रो फ्यूज यूज करिबा. सो यू हैव 4 ऑप्शंस एंड यू हैव टू चूज द करेक्ट वन. तो आम फर्स्ट बुझीबा जे फ्यूज रे काम कोन ना, फ्यूज कोन करे ना, गोटे इलेक्ट्रिक अप्लायंस को माने गोटे लार्ज करंट फ्लो होवारो तको से प्रोटेक्ट करे. तो जिम तिम देखले जे ए केटिल पई पावर केते देछि 1000 वाट, आउ तार ऑपरेटिंग वोल्टेज केते 220 वोल्ट. तो एथिरे केते करंट फ्लो होबो ना, पी बाय भी, आई कहते ही जीवो पी बाय भी. तो इड़ा हो ची रेटेड पावर, इड़ा हो ची रेटेड वोल्टेज. तो
पी बाई भी मैंने फर्मुला पुट कले पाइबा जे से ही केटल पर सेफ लिमिट ऑफ करंट के मैंने मैक्सिमम आम से करंट फ्लो करपरिया विदाउट डैमेजिंग इट तो पी के हजार वाट कहीदे हजार वाट डिवाइड बाय 220 वोल्ट तो 00 कैंसल हो 100 बाय 22 एट आसीबो अराउंड 4.5 एम्पीयर ता माने से केटल रे 4.5 एम्पीयर करंट फ्लो हो परिबो विदाउट एनी डैमेजिंग ता माने आमे जो फ्यूज वायर यूज करिबा से फ्यूज वायर रेटिंग टा दैट मस्ट बी स्लाइटली ग्रेटर देन द मैक्सिमम करंट तो आम ऑप्शन देखिबा 1 एम्पीयर 2 एम्पीयर 4 एम्पीयर 5 एम्पीयर देन द फर्स्ट थ्री ऑप्शंस आर लेस देन 4.5 एम्पीयर तो आम यही तीन टा फ्यूज यूज करपरिया ना जमी कहली जे मैक्सिमम जी करंट फ्लो हो पार विदाउट डैमेजिंग द डिवाइस ताठू स्लाइटली अधिक अमाउंट अधिक रेटिंग आम फ्यूज यूज करपर दैट्स व्हाई 5 एम्पीयर इज द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन सो जदि गोटे डिवाइस रो पावर कही आते वोल्टेज रे ऑपरेट हम से देन आम के एम्पीयर फ्यूज यूज करवा केमती बाहर करवा फर्स्ट वी हैव टू फाइंड व्हाट इज द सेफ लिमिट ऑफ करंट एंड जी आंसर बाहर जदि ऑप्शन रे सही आंसर अच्छी लिखा अदरवाइज से ही वैल्यू टिके जो अधिक थी आम आंसर आकार चूज करवा सो इन दिस वे यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन सो नाउ लुक एट द क्वेश्चन नंबर 3 क्वेश्चन कौन दे द वोल्टेज वर्सेस करंट ग्राफ ऑफ टू वायर्स ऑफ सेम लेंथ एंड सेम थिकनेस बस सेम एरिया क्रॉस सेक्शन इज प्लॉटेड इन द फिगर व्हिच वन ऑफ देम हैज हाई रेजिस्टिविटी तो वोल्टेज वर्सेस करंट रा ग्राफ देची ऑफ टू वायर्स ए एंड बी दे हैव द सेम लेंथ एंड सेम थिकनेस बस सेम एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तो से पचाला जे ए फिगर आम प्रेडिक्ट करिबा जे व्हिच कंडक्टर हैज हायर रेजिस्टिविटी तो यही टाइप रफ क्वेश्चन आम केमती सॉल्व करवा तो मन रखता जदि वोल्टेज आउ करंट रा ग्राफ दे थी ऑफ ए कंडक्टर आम जानचे जे द ओमिक कंडक्टर्स पर कौन हम वोल्टेज वर्सेस करंट ग्राफ विल बी अ स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन तो जदि एमती दुईटा किनटा स्ट्रेट लाइन ड्र कराई आम जानवा केमती कौ स्ट्रेट लाइन रेजिस्टेंस हायर कहाँ लोअर ना तापाई गोटे शॉर्टकट ट्रिक कौन आम देखा जे कौ स्ट्रेट लाइन टा करंट एक्सिस सहित अधिक एंगल करुच्छे अगेन आई एम रिपीटिंग जदि ओम्स लॉ रा ग्राफ देची मैंने वोल्टेज वर्सेस करंट रा ग्राफ देची मल्टीपल ग्राफ मैंने दुईटा कि तीन टा लाइन ड्र कराई आ पचराई जे व्हिच वन हैज हायर रेजिस्टेंस आम जानवा केमती ना आम देखा जे कौ स्ट्रेट लाइन टा करंट एक्सिस सहित अधिक एंगल करिचि तो आम यदि ए डायग्राम देखा तो ए आउ बी भितर देख स्ट्रेट लाइन जो बी अच्छी से एतिक एंगल करुच्ची विथ करंट एक्सिस बट स्ट्रेट लाइन ए इज मेकिंग ए मोर एंगल विथ द करंट एक्सिस तमाने रेजिस्टेंस ऑफ ए इज ग्रेटर देन रेजिस्टेंस ऑफ बी एई पॉइंट मन रख देखिबो जे जो स्ट्रेट लाइन टा करंट एक्सिस सहित अधिक एंगल करुच्ची दैट स्ट्रेट लाइन हैज मोर रेजिस्टेंस तमाने रेजिस्टेंस ऑफ ए इज मोर देन रेजिस्टेंस ऑफ बी तो रेजिस्टेंस ऑफ ए को कौन लिखी पारिबी रेजिस्टेंस इज इक्वल टू रो एल बाय ए देखो आम पाखे जो दुईटा वायर्स अच्छी ए आउ बी से लेंथ सेम लेंथ एल एल एरिया भी सेम एरिया ए आर बी एरिया ए आसो बट दे आर मेड फ्रॉम डिफरेंट मटेरियल्स माने दे हैव डिफरेंट रेजिस्टिविटी तो सपोज मेटल ए पाई रेजिस्टिविटी केते रो ए तो मुझे लिखी पारिबी एटी रो ए इंटू लेंथ डिवाइडेड बाय एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दिस इज ग्रेटर देन आर बी को मुझे कौन लिखी रेजिस्टेंस ऑफ सॉरी रेजिस्टिविटी ऑफ बी इंटू लेंथ ऑफ बी बाय एरिया ऑफ बी जेहेतु ए आउ बी रो लेंथ सेम एरिया सेम तो ये सिंपल एल बाय ए आउ एल बाय लिखीदेली तो ये कौन हम एल एल कैंसल हो कैंसल होने कौन पाइबा ये ना रेजिस्टिविटी ऑफ ए इज ग्रेटर देन दैट ऑफ बी तमाने द मटेरियल ए हैज हायर रेजिस्टिविटी एज कंपेयर टू द मटेरियल बी सो इन दिस वे यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन तो यही टाइप र क्वेश्चन अलग वे भी आसपे मानने ओम्स लॉ रा ग्राफ को बेस करके अलग मानने भेराइटर भी क्वेश्चन आसपे सपोज से कौन कही थी ना एमती ग्राफ दे दी वोल्टेज आउ करंट रा ग्राफ दे दी फॉर टू डिफरेंट मटेरियल्स आ पचार थी जे दे हैव सेम लेंथ देन व्हिच वन इज थिकर व्हिच वन इज थिनर ठीक अच्छे दे आर मेड फ्रॉम द सेम मटेरियल
they have the same length, which wire is thinner and which wire is thicker. सपोज एबे मु आ क्वेश्चन के मॉडिफाई कर दउ छी, मु कोन कहली ए एंड बी हैव सेम मटेरियल, ठीक अछि, सेम मटेरियल कहि दिला एंड सेम लेंथ, सेमानकर लेंथ भी सेम अछि, देन व्हिच वायर इज थिन व्हिच वायर इज थिक. किम जानिबा से सेम कांसेप्ट देखो, रेजिस्टेंस ऑफ ए इज ग्रेटर देन रेजिस्टेंस ऑफ बी. अठी कौन कहला ना ए आउ बी रो मटेरियल सेम अच्छी, तो जदि ए आउ बी रो मटेरियल सेम अच्छी तो माने से मानकर रेजिस्टिविटी भी सेम अच्छे, तो लिखे देबी रो ऑफ ए इनटू लेंथ ऑफ ए डिवाइड बाय एरिया ऑफ ए इज ग्रेटर देन रो ऑफ बी इनटू लेंथ ऑफ बी बाय एरिया ऑफ बी. किंतु से कौन कहला एठी रो ए आउ रो बी इक्वल कहला, ठीक अच्छे, तो ये कौन हम रो ए आउ रो बी इक्वल हो गला. आउ कौन कही सेम लेंथ कही दी तो मैंने लेंथ ऑफ ए इज आल्सो इक्वल लेंथ ऑफ बी, तबे कौन हम रो ए आउ रो बी कैंसिल हो, लेंथ ऑफ ए लेंथ ऑफ बी कह कैंसिल हो, तो आम कौन पाइबा वन बाय एरिया ऑफ ए इज ग्रेटर देन वन बाय एरिया ऑफ बी. दैट इम्प्लाय जदि आम रेसिप्रोकल नहीं जीव तो कौन हम एरिया ऑफ ए लेस देन एरिया ऑफ बी, ठीक अच्छे. ये कौन था तुम्हें वन बै करुचे रेसिप्रोकल नहीं चे वन बै एरिया ऑफ ए इज ग्रेटर देन वन बै एरिया ऑफ बी अच्छी, जब देखो मुझे रेसिप्रोकल कर देवी तो एरिया ऑफ ए विल बी लेस देन एरिया ऑफ बी. तो माने ए होची कौन, ए हब थिकर, सॉरी ए हब थिनर आउ बी हब थिकर. ए हब थिनर आ कौन हब बी हब थिकर. तो ओम्स लॉ ग्राफ रो जहाँ भी जो प्रकार क्वेश्चन आसीबो तर बेस पॉइंट कौन रहिबो ना आम देखा जो स्ट्रेट लाइन टा, जो स्ट्रेट लाइन टा करंट एक्सिस सहित अधिक एंगल करथिबो दैट हैज मोर रेजिस्टेंस, ठीक अछि. ए पॉइंट मन रखला पर तापर आम कंपेयर कर पारिबा विथ लेंथ विथ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन किंबा विथ रेजिस्टिविटी, तापर आम इक्वेट करके आम आम आंसर पाई पारिबा. ता सहित आम जानसे कौन ना गोटे मेटाल रो रेजिस्टेंस कौन हुए बढ़ी बढ़ी जीव विथ टेम्परेचर, जदि आम टेम्परेचर को बढ़ेबा देन द रेजिस्टेंस विल आल्सो इनक्रीज. तो जदि सेमती एमती गोटे क्वेश्चन दे थी जे गोटे वायर पाई आम दुईटा डिफरेंट टेम्परेचर टी वन आउ टी टू रे दुईटा डिफरेंट टेम्परेचर टी वन आउ टी टू रे आम ओम्स लॉ ग्राफ ड्र कले तो व्हिच टेम्परेचर इज ग्रेटर. तो अभी देखो ये कौन दे वोल्टेज करंट रो ग्राफ दे दी फॉर ए गिवन वायर बट एट टू डिफरेंट टेम्परेचर. तो अगेन से सेम कॉन्सेप्ट आम देखुचे कौन ये जो टी वन को जो लाइनटा अच्छी टी वन रो लाइनटा इज मेकिंग मोर एंगल विथ द करंट एक्सिस एज कंपेयर टू द टी टू लाइन. तो मैंने दिस लाइन हैज मोर रेजिस्टेंस देन दिस लाइन. तो जदि रेजिस्टेंस होउची हायर ता माने टेम्परेचर हबो हायर, यदि रेजिस्टेंस थिबो लोअर देन टेम्परेचर विल बी लोअर. तो यदि क्वेश्चन पचार थिबो जे व्हिच टेम्परेचर इज हायर व्हिच वन इज लोअर, तो आंसर कौन हबो, आंसर हबो टी वन इज ग्रेटर देन टी टू, ठीक अच्छे. तो आम आंसर कौन लिखा लिखा जे सिंस द रेजिस्टेंस ऑफ ए मेटल इनक्रीजेस विथ टेम्परेचर सो टी वन इज हायर देन टी टू बिकॉज दिस लाइन करेस्पॉन्स टू हाई रेजिस्टेंस एंड दिस लाइन करेस्पॉन्स टू लो रेजिस्टेंस. तापर आमको आउ देखे एटि कौन आम कौन कर एक्स रे नहींचे करेंट वायर वोल्टेज नहींचे, बेले बेले कौन हम क्वेश्चन रे चेंज करदेव एक्स रे वोल्टेज दब वायर करेंट दब. किंतु आमको सदा देखिबार अच्छी जदि ओम्स लॉ ग्राफ द्वारा आमको फास्ट देखिबार अच्छी करेन्टर एक्सेस कौटा अच्छे. वन्स आम करेन्ट एक्सीस पाइले कौन देखा जो करेन्ट एक्सीस सहित को स्ट्रेट लाइन टा अधिक एंगल करुच्छे एंड देन वी कैन इजिली फाइंड द दैट व्हिच स्ट्रेट लाइन हैज मोर रेजिस्टेंस एंड व्हिच स्ट्रेट लाइन करेस्पॉन्ड टू लो रेजिस्टेंस. आउपर आम इजिली सब टाइप क्वेश्चन भी सल्व कर. सो दिस इज ऑल अबाउट द क्वेश्चंस दैट यू कैन गेट फ्रॉम द ओम्स लॉ ग्राफ. सो नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर फोर. क्वेश्चन कौन देखिए टू लैंप्स one rated 100 watt, 220 volt
and the other 60 watt, 220 volt are connected in parallel to electric main supply of 220 volt. Find the current in the circuit. The question कौन देची आम पाखरे दुईटा लैंप अच्छी से मानकर पावर दे दीची वोल्टेज भी दे दीची माने द पावर रेटिंग आर गिवेन द फास्ट बल्ब रो केते पावर द पावर इज 100 वाट एंड व्हाट इज द ऑपरेटिंग वोल्टेज दैट इज 220 वोल्ट. तो एटा होची रेटेड पावर एटा होची रेटेड वोल्टेज. सेमती लैंप 2 रो पावर केते 60 वाट एंड व्हाट इज द रेटेड वोल्टेज अगेन द सेम 220 वोल्ट. तो सी कौन कहला we will connect these two lamps in parallel. So this is the first lamp having power 100 watt, this is the second lamp having the power 60 watt, and they are connected in parallel to a 220 volt mains supply. ठीक है जी. तो से कौन पूछा ला जो what is the current in the circuit. इड़ा हो ची 100 watt, इड़ा हो ची कितने 60 watt. तो मन रख जदि आम गोटे डिवाइस किनीचे गोटे लैंप किनीचे जहाँ पावर दे दीचे ये 100 वाट एट 220 वोल्ट, ता माने जदि आम से लैंप को 220 वोल्ट सप्लाए करिबा देन इट विल गिव यू 100 वाट पावर. सिमिति फॉर द सेकेंड बल्ब इफ यू सप्लाए 220 वोल्ट वोल्टेज टू दैट लैंप इट विल गिव यू 60 वाट पावर. तो आम जेहतु कौन कले ना द टू लैंप्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल. ठीक अच्छे एंड द सप्लाइड वोल्टेज इज ऑल्सो 220 वोल्ट. आम जानचे कौन ना इन पैरेलल कॉम्बिनेशन द वोल्टेज अक्रॉस ऑल द अप्लायंसेस रिमेन द सेम. तो ये कौन हम दिस 220 वोल्ट विल अपीयर अक्रॉस 60 वाट एज वेल एज अक्रॉस द 100 वाट. तो मैंने बोथ द लैम्प्स विल गेट द रिक्वायर्ड वोल्टेज. दिस बल्ब रिक्वेस्ट 220 वोल्ट, दिस बल्ब ऑल्सो रिक्वेस्ट द सेम 220 वोल्ट, एंड वी आर सप्लाइंग देम द रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वोल्टेज. तो से पचास कौन ना व्हाट इज द करंट इन द सर्किट. देखो आम सर्किट्रे करंट को बाहर करें आम पाखे दुईटा मेथड अच्छी. फास्ट मेथड कौन ना मन रखता व्वेन डिवाइसेस आर कनेक्टेड इन पैरेलल द इक्विवेलेंट पावर इज इक्वल टू द सम ऑफ द पावर्स ऑफ इंडिविजुअल अप्लायंसेस. तो ये जेहेतु दुईटा लैंप अच्छी दुईटा बल्ब अच्छी से पावर के 100 वाट एंड 60 वाट दे आर इन पैरेलल. तो ये सर्किट्र इक्विवेलेंट पावर के आसो P1+P2 बिकॉज दे आर इन पैरेलल. तो टोटल पावर के 100 वाट + 60 वाट दैट इज इक्वल टू 160 वाट. ओके तो आम इक्विवेलेंट पावर पाईगले वोल्टेज के वोल्टेज ला 220 वोल्ट. तो के करेन्ट पी इक्विवेलेंट बाय वोल्टेज जोड़ा हूँ 160 वाट डिवाइड बाय 220 वोल्ट. ठीक अच्छे करंट इज इक्वल टू पावर बाय वोल्टेज. तो ये कौन हम 0 0 कैनसल होको दिन मैंने काटा कैनसल करवा दूरे काटले कत 8 यहाँ हम 11. सो 8/11 एम्पीयर. ठीक अच्छे कत 8/11 एम्पीयर. दिस इज द वन वे टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. किंतु जदि क्वेश्चन पचार थी जो व्हाट इज द करंट, व्हाट इज द करंट फ्लोइंग थ्रू ईच रेजिस्टर सॉरी बा ईच लैंप. तो मैंने फर्स्ट लैंप रे केते करंट फ्लो होची I1 बाहर करिबा, सेकंड लैंप रे केते करंट फ्लो होची I2 बाहर करिबा, देन रेसरे हम केमदी सॉल्व करिबा सही सिंपल मेथड. I1 केते हबो I1 हे जिवो P1 बाय वोल्टेज. दुईटा क लैंप रे सेम वोल्टेज अछि. फर्स्ट बल्ब रे पावर केते P1 100 वाट. तो I1 केते हबो फर्स्ट बल्ब रो पावर P1 बाय वोल्टेज भी. तो पावर केते अछि, पावर अछि 100 वाट डिवाइडेड बाय वोल्टेज केते 220 वोल्ट. तोटा केते हि जिवो कैंसिल 5/11 आसीबो. तो हबो 5/11 एम्पियर. देन I2 सेकंड बल्ब रे केते हबो करंट P2 बाय वोल्टेज P2/V. सेकंड बल्ब रो पावर केते 60 वाट वोल्टेज कैसे में देखिए 220 वोल्ट. सो ऑलवेज रिमेम्बर टू मेंशन द यूनिट बिकॉज आम यदि यूनिट को स्किप कर देवा देन वी विल लूज सम मार्क. तो कहते हैं 0 0 कटला टू रे काटा तो 3 हम ये 11 हम. सो 3/11 एम्पीयर. सो I1 थी कैसे I1 हूँ 5/11 एम्पीयर. I2 कैसे I2 हूँ 3/11 एम्पीयर.
तो जदि आम आई वन आउ आई टू को आड करदे 5/11 प्लस 3/11 द आंसर विल बी 8/11। तमें इंडिविजुअल बल्ब रे पावर बाहर के देखले आम इंडिविजुअल पावर को डिवाइड कर वोल्टेज डिवाइड करदे जदि मैं टोटल सर्किट करंट बाहर करें चाहूँचे आम आई वन को आई टू आड करदे कि सिंपली आम बाहर करदे व्हाट इज द इक्विवेलेंट पावर देन इक्विवेलेंट पावर बाय वोल्टेज विल गिव यू द टोटल करंट इन द सर्किट। सो इन दिस वे यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन। सो स्टूडेंट्स आज वीडियो आम जो चार्ट क्वेश्चन सॉल्व करले आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड ऑल द प्रोसेस इन्वॉल्वड व्हाइल सॉल्विंग दोज क्वेश्चंस एंड इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। सो अगेन आम नेक्स्ट क्लास रे नेक्स्ट वीडियो रे आउ किछि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करिबा व्हिच इज व्हिच मे कम इन द बोर्ड एग्जामिनेशन। सो टिल देन हैव ए नाइस डे एंड बाय बाय।